अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं सादुल्लाह अब्बासी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। तो व्यूवर्स, आज जो है वो फ्राइडे है और आज काफ़ी तेज़ बारिश हुई है, बल्कि बारिश ही नहीं हुई, ओले जो हैं वो बहुत तेज़ पड़े हैं आज। काफ़ी देर तक जो है ना व्यूवर्स ओले पड़ते रहे हैं और मैं अभी छत पे आया हूँ तो मैंने देखा काफ़ी बादल आए हुए हैं, गहरे बादल जो है वो आप देख सकते हैं व्यूवर्स अभी आसमान को। तो मैंने सोचा व्यूवर्स सोलर पैनल्स को देख लूं कि अक्सर लोगों के माइंड में होता है कि जब ओले पड़ते हैं तो सोलर पैनल्स पे कोई इफ़ेक्ट तो नहीं होता ओलों का, क्योंकि सिंध वाली साइड पे पिछले दिनों व्यूवर्स काफ़ी तेज़ बड़े बड़े ओले पड़े थे। तो कई लोगों की शिकायतें आई थी कि उनके सोलर पैनल जो हैं वो टूट गए हैं, उनमें सुराख हो गए हैं। तो असल में व्यूवर्स अब ये तो कुदरती आफात होती हैं, कुदरती चीज़ों से तो हम उस तरह से मैनेज नहीं कर सकते। वो तो जो अल्लाह ने नसीब में लिखा है वही होता है। लेकिन अभी यह है कि व्यूवर्स आज इधर झेलम वाली साइड में भी काफ़ी ओले पड़े हैं, लेकिन उन ओलों का साइज़ जो है वो इतना बड़ा नहीं था, मतलब छोटे साइज़ के थे, लेकिन काफ़ी बड़ी मिकदार में पड़े हैं। तो अभी तो पानी सूख गया है क्योंकि मैं काफ़ी देर बाद छत पे आया हूँ। लेकिन यह है कि मैं आपको अपनी सोलर पैनल्स की जो कंडीशन है वो आपको दिखा देता हूँ कि ये आप देख सकते हैं व्यूवर्स, सोलर पैनल जो है माशाल्लाह अपनी जगह सही सलामत हैं और हवा भी इतनी तेज़ चली है, स्ट्रक्चर को अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसा इफ़ेक्ट नहीं पड़ा। आप देख सकते हैं ऊपर तक तोड़ तक मैं आपको दिखा रहा हूँ तमाम सोलर पैनल्स जो है ये जिंको के सोलर पैनल्स हैं व्यूवर। ये डबल साइड सोलर पैनल्स हैं, यानी डबल कोटिंग है इनकी। और अच्छी क्वालिटी की चीज़ व्यूवर्स अगर आप लगाएंगे तो डेफ़िनेटली वो चीज़ आपकी ख़राब नहीं होगी। और लोग जो हैं वो अक्सर ऐसा होता है कि सस्ती चीज़ लगा लेते हैं और फिर जब वो ख़राब हो जाती है चीज़ तो फिर वो गिला करते हैं। तो बात यह है कि जब आप अपनी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं किसी चीज़ में तो उस चीज़ में अच्छी इन्वेस्टमेंट करें, अच्छी क्वालिटी की लगाएं, ठीक है। जब अच्छी क्वालिटी का स्ट्रक्चर आप लगाएंगे, अच्छी क्वालिटी के सोलर पैनल्स आप लगाएंगे। अब ये देखें स्ट्रक्चर, मैं व्यूवर्स आपको दिखाता हूँ अपने सोलर पैनल्स का जो लगाया हुआ है हमने। ये आप देख सकते हैं व्यूवर्स, ये तकरीबन 10 फुट ऊंचा है गार्डर और यहाँ से ये 4 फुट ऊंचा है। और नीचे बेस आप देख सकते हैं हमने किस तरह से बनवाई हुई है। तो व्यूवर जब स्ट्रक्चर आप अपना अच्छा बनवाएंगे तो डेफिनेटली वो आपको लॉन्ग टर्म बेनिफिट देगी। अब वो चीज़ एक्सपेंसिव तो लगेगी, लेकिन यह है कि व्यूवर्स वो लॉन्ग टर्म आपका जो है ना साथ देगी, लॉन्ग टर्म आपको फ़ायदा देगी। तो इसलिए सोलर पैनल जब भी आप लगवाएं वो आप ये सोच के लगवाएं कि यार मैंने अगले 25 साल तक, 20-25 साल तक मैंने बेनिफिट लेना है, ठीक है। अगले 1-2 साल या 3 साल तक बेनिफिट नहीं लेना, मैंने एटलीस्ट 20 से 25 साल बेनिफिट लेना है। तो जब ये सोच के व्यूवर्स आप अपने सोलर पैनल लगाएंगे तो उसकी जो इन्वेस्टमेंट है उसमें भी फिर आप जो है ना वो कोई इस तरह की रायत नहीं करेंगे कि भाई मैं सस्ता लगवा लूँ। तो ये आप देख सकते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक सही सलामत हैं। ओले पड़े हैं, बारिश आंधी तेज़ चली है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हैं। और इवन के इसका फ़ायदा ये हो गया बारिश का व्यूवर्स के सोलर पैनल जो है उनको साफ़ नहीं करना पड़ा। ऐसा लग रहा है जैसे सफाई हुई हुई है इनकी। आप देख लें, मैं आपको करीब से दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं व्यूवर्स, मेरी जो शक्ल है वो इसमें नज़र आ रही है। तो सफाई बिल्कुल व्यूवर्स बेहतरीन किस्म की हुई हुई है। बारिश की वजह से इनको धोना भी नहीं पड़ा। तो अब अगले 10 से 12 दिन व्यूवर्स सोलर पैनल्स को साफ़ मुझे नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि अल्लाह की तरफ से कुदरती तौर पे सफाई इनकी हो गई है। तो व्यूवर्स अगर सोलर पैनल्स की हम प्राइस की बात करें तो मैंने जब सोलर पैनल्स लिए थे तो मुझे एक सोलर पैनल जो है वो 35 से 36 हज़ार का मिला था। लेकिन आजकल जो व्यूवर्स इनकी प्राइस है वो 24 से 25 हज़ार हुई हुई है। तो अगर आपने इन्वेस्टमेंट करनी है तो वो आप कर सकते हैं, क्योंकि अभी सोलर पैनल काफ़ी सस्ते हुए हैं और 1 साल के अंदर अंदर ये प्राइस इनकी रहेगी। तो उम्मीद है व्यूवर्स आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, नेक्स्ट एपिसोड में मिलते हैं। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।